मैं अपने एक ख्याल से, मैं एक तरन्नुम से मैं आगाज़ करता हूँ कि तरन्नुम कुछ यूँ है कि दिलों में है अटकी जो यादें तुम्हारी, दिलों में है अटकी जो यादें तुम्हारी, वो बातें हृदय को तड़पा रही है। दिलों में है अटकी जो यादें तुम्हारी, वो बातें हृदय को तड़पा रही है। अभी भी मुकम्मल मोहब्बत हमारी, अभी भी मुकम्मल मोहब्बत हमारी, जुदाई तुम्हारी जख्म दे रही है। अभी भी मुकम्मल मोहब्बत हमारी, जुदाई तुम्हारी जख्म दे रही है। लौटाओ फिर से तुम पास मेरे, लौटाओ फिर से तुम पास मेरे, जिंदगी तेरे बिन अधूरी रही है। वो तकिए के नीचे रखे पत्र तेरे, वो तकिए के नीचे रखे पत्र तेरे, ख्वाबों में तू ही तू आ रही है। अभी भी मुकम्मल मोहब्बत हमारी, जुदाई तुम्हारी जख्म दे रही है। और एक एक बार एक किसी ने शायद लिखा था शेर की शायरी तो गज़ल तो जॉन एलिया के साथ चले गए, अब शायरों में सिर्फ बड़े बाल वाले रह गए। उस पर मैंने लिखा था कि जॉन एलिया के सारे गज़ल सच्चे लगते हैं, जॉन एलिया के सारे गज़ल सच्चे लगते हैं, मुझको बड़े बाल वाले शायर अच्छे लगते हैं। शायरी करते हुए हमें भी एक अरसा गुजर गया, शायरी करते हुए हमें भी एक अरसा गुजर गया, पर हम आज भी खुद को बच्चे लगते हैं। उसे तो बचा कर रखा था सारे रंजो गम से मैंने, उसे तो बचा कर रखा था सारे रंजो गम से मैंने, परंतु हर कदम पर मुझको ही धक्के लगते हैं। उसने ठुकराया था हमारे बीच के रिश्ते को, उसने ठुकराया था हमारे बीच के रिश्ते को, पर अब उसको झूठे वादे भी पक्के लगते हैं। और आखिरी मकते का सिर है कि मैंने अपना सारा दर्द पिरो दिया लिखने में यारों पर, मैंने अपना सारा दर्द पिरो दिया लिखने में यारों पर, सबने कहा सुभाष तेरे हर शेर कच्चे लगते हैं, सबने कहा सुभाष तेरे हर शेर कच्चे लगते हैं। और कुछ फोर लाइनर्स हैं, सुनाता हूँ कि महकता रहा मैं भी, कि महकता रहा मैं भी पर चंदन न बन सका, कि महकता रहा मैं भी पर चंदन न बन सका, उसके जीवन में मैं वो बंधन न बन सका। महकता रहा मैं भी पर चंदन न बन सका, उसके जीवन में मैं वो बंधन न बन सका। निभाया उसने भी था सारे रस्मों को साथ मेरे पर, निभाया उसने भी था सारे रस्मों को साथ मेरे पर, मैं उसकी सूनी कलाइयों का कंगन न बन सका, कि मैं उसकी सूनी कलाइयों का कंगन न बन सका। और फिर से एक तरन्नुम सुनाता हूँ कि दौलत की तलब है न नगीने की ललक है, दौलत की तलब है न नगीने की ललक है, चाहे भंवर में हूँ न सफीने की ललक है। दौलत की तलब है न नगीने की ललक है, चाहे भंवर में हूँ न सफीने की ललक है। लूटा है मुझको अपने ही लोगों ने भी ऐसे, लूटा है मुझको अपने भी लोगों ने भी ऐसे, ये जिंदगी है व्यर्थ न जीने की ललक है, ये जिंदगी है व्यर्थ न जीने की ललक है। ऐसा कुछ है नहीं, पहला लाइन ऐसा कुछ है नहीं, लेकिन फिर भी मैंने लिखा है कि मैंने अपनी शायरी से कुछ यूं बवाल मचा रखा है, कि मैंने अपनी शायरी से कुछ यूं बवाल मचा रखा है, बिना इश्क किए ही आशिकों में नाम गिना रखा है। ये बिखरे बाल बेढंग कपड़े गमगीन आंखें और ये राहत के गीत, ये बिखरे बाल बेढंग कपड़े उदास चेहरा गमगीन आंखें और ये राहत के गीत, आ देख जरा तेरे इश्क में एक लड़के ने क्या हाल बना रखा है, आ देख जरा तेरे इश्क में एक लड़के ने क्या हाल बना रखा है। जो लड़का अपनी समझदारी के लिए पूरे गांव में मशहूर था, जो लड़का अपनी समझदारी के लिए पूरे गांव में मशहूर था, तेरी मोहब्बत ने उस लड़के को पागल बना रखा है। जो लड़का कभी शायरी के सीन से भी वाकिफ ना था,
जो लड़का कभी शायरी के सीन से भी वाकिफ ना था, तेरी मोहब्बत ने उस लड़के को शायर बना रखा है। और आखिरी उनकी तारीफ है, उनकी आंखों की तारीफ है कि अगर कोई उसके दीदार से मर जाए इसमें उसकी क्या गलती, अगर कोई उसके दीदार से मर जाए इसमें उसकी क्या गलती, खुदा ने ही उसकी आंखों को कातिल बना रखा है। मेरे दोस्त तुम किस लड़की के बारे में बातें कर रहे हो, मेरे दिल में क्या है और तुमने लोगों को क्या बता रखा है। मेरा बस उस लड़की से यूं थोड़ा सा रिश्ता है, मेरा उस लड़की से बस यूं थोड़ा सा रिश्ता है, खामखा तुम लोगों ने राय को पर्वत बना रखा है। और आखिरी शेर है कि मैं शायरी करता हूँ बाखुदा ये सिर्फ मेरा शौक है, मैं शायरी करता हूँ बाखुदा ये सिर्फ मेरा शौक है, फिर भी लोग कहते हैं किसी लड़की ने तुम्हें अपने झांसे में फंसा रखा है, फिर भी लोग कहते हैं लोगों ने तुम्हें अपने झांसे में फंसा रखा। और आखिरी अगला सर पढ़ता हूँ कि एक और तरन्नुम है कि छोटा सा ये कि इसमें एक वर्ड आता है विदूषक, विदूषक मतलब जो मजाक उड़ाने वाला होता है, विदूषक बोलते हैं कि कई गजलें अधूरी हैं कई अशार बाकी हैं, कई गजलें अधूरी हैं कई आसार बाकी हैं, अभी महफिल में छाए हैं अभी अखबार बाकी है। कई गजलें अधूरी हैं कई आसार बाकी हैं, अभी महफिल में छाए हैं अभी अखबार बाकी है, मेरे जो भी प्रशंसक हैं वही मेरे विदूषक हैं, मेरे जो भी प्रशंसक हैं वही मेरे विदूषक हैं, मगर भूलो न तुम यारो मेरा किरदार बाकी है, मगर भूलो न तुम यारो मेरा किरदार बाकी है। और क्या पढूं, अभी जस्ट एक वहां पीछे बैठे हुए एक लिखा था, वही लिख पढ़ी देता हूँ। जितना चाहोगे तुम उतना ही चाहेंगे हम, जितना चाहोगे तुम उतने ही चाहेंगे हम, हर नजर से भी तुझको बचाएंगे हम, जितना चाहोगे तुम उतने ही चाहेंगे हम, हर नजर से भी तुझको बचाएंगे हम, अब इश्क में तेरी जरूरत नहीं, अब इश्क में तेरी जरूरत नहीं, ऐसे सांसों में तुझको बसाएंगे हम, चंद बुलंदियों से तेरा अब क्या वास्ता, चंद बुलंदियों से अब तेरा क्या वास्ता, सर तेरे तो हर ताज सजाएंगे हम, जब बारी आए गजलों में तेरे नाम की, जब बारी आए गजलों में तेरे नाम की, तुझको शब्दों का खेल दिखाएंगे हम, जितना चाहोगे तुम उतने ही चाहेंगे हम, हर नजर से भी तुझको बचाएंगे हम। चलो आखिरी से पढ़ता हूँ, पढ़ने के लिए तो काफ़ी बाकी है पर आखिरी पढ़ देता हूँ। एक मैंने लिखा था गांव वाला इश्क, मैंने लिखा था कि वो तेरा सड़क पार कर दुकान पर जाना, वो तेरा सड़क पार कर दुकान पर जाना, वो तेरे नाजुक हाथों से फूलों का गिर जाना, वो सड़क पार कर दुकान पर जाना, वो तेरे नाजुक हाथों से फूलों का गिर जाना, वो तेरा फूलों को उठाकर मुझे घूरना, वो मेरा तेरी आंखों में मेरा आंखें सेकना, उस गर्म दोपहरी में हम बिल्कुल नहीं हिले थे, उस गर्म दोपहरी में हम बिल्कुल नहीं हिले थे, हाँ याद है आज भी मुझे वो चौराहा जहाँ हम पहली बार मिले थे, हाँ मुझे आज भी याद है वो चौराहा जहाँ हम पहली बार मिले थे, एक और दिन गली में तुमसे टकराना, एक और दिन गली में तुमसे टकराना, वो मेरा फिर से तुम में खो जाना, वो मेले में मेरा तुझे, वो मेले में तेरा मुझे चुटकियाँ काटना, वो छत की मुंडेर पर दोनों का साथ में दूड़ियाँ पाटना, वो अंधेरी रातें जिनमें प्रेम के फूल खिले थे, हाँ याद है वो चौराहा जहाँ हम पहली बार मिले थे, याद है तेरा मुझसे बस यूँ रूठ जाना, देर रात तक मेरा वो तुमको समझाना, वो सुबह सुबह मुझे तुम्हारा तुम्हें मेरा फ़ोन लगाना, मिलने को मुझसे तेरा वो घर वाला बहाना, चाहता प्यार बयां करे पर दोनों के होठ सिले थे, हाँ याद है वो चौराहा जहाँ हम पहली बार मिले थे। और आखिरी इसमें पढ़ा है कि
अब आ भी जाओ तुम्हारी बहुत याद आती है, अब आ भी जाओ तुम्हारी बहुत याद आती है, तुम्हारी राह में आंखें पथरा सी जाती है, तन्हाइयों में मेरा दिल गुम दिल घबरा सा जाता है, तुम्हारा मासूम चेहरा मुझे बेहद याद आता है। या तो दिल के गांव बदल गए थे या फिर इनके अलग अलग सिलसिले थे, या तो दिल के गांव बदल गए थे या फिर इनके अलग अलग सिलसिले थे। हाँ मुझको आज भी याद है वो चौड़ा जहाँ हम पहली बार मिले थे। हाँ मुझको याद है चौड़ा। थैंक यू सो मच।